जिंदगी की असली कीमत तब समझ आती है जब हम किसी को खो देते हैं। आज की कहानी भी कुछ ऐसी ही है जो आपके दिल को छू जाएगी। मैं हूं प्रवीण और आप सुन रहे हैं हमारा पॉडकास्ट। चलिए शुरू करते हैं। राहुल एक साधारण लड़का था जिसकी जिंदगी का हर दिन उसके परिवार और दोस्तों के साथ हंसी मजाक में बीतता था। वो खुश था, लेकिन शायद उसने कभी सोचा नहीं था कि जिंदगी इतनी अनिश्चित हो सकती है। उसकी मां का हर रात उसे कॉल करना और खाना खा लिया पूछना उसकी रोजमर्रा की जिंदगी का हिस्सा बन चुका था। राहुल अक्सर झुंझलाकर कहता, मां मैं बच्चा नहीं हूं, हर दिन पूछने की जरूरत नहीं है। मां हंसते हुए कहती, मुझे तसल्ली चाहिए बेटा, ये मेरी आदत है। राहुल उस बात को हल्के में लेता, लेकिन उस दिन कुछ अलग था। राहुल ऑफिस से देर रात लौट रहा था। बारिश हो रही थी और सड़कें सुनसान थीं। उसकी मां ने उसे कॉल किया, लेकिन राहुल ने झुंझलाकर फ़ोन काट दिया। उसने सोचा, हर बार एक ही सवाल, खा लिया, पी लिया, सो लिया, क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन जैसे ही उसने फ़ोन काटा, उसे महसूस हुआ कि उसने अपनी मां की बातों को हमेशा हल्के में लिया है। वो मन ही मन सोच रहा था, कल सुबह मां से माफ़ी मांग लूँगा। लेकिन कभी कभी ज़िंदगी हमें कल का मौका नहीं देती। राहुल के घर पहुंचने से पहले उसे अपने पड़ोसी का कॉल आया। उन्होंने कहा, बेटा तुम्हारी मां की तबीयत अचानक ख़राब हो गई थी, उन्हें अस्पताल ले गए थे, लेकिन वो नहीं रहीं। राहुल के हाथ से फ़ोन गिर गया। उसकी आंखों के सामने बस मां का चेहरा घूम रहा था। वो आखिरी कॉल याद आया जिसे उसने काट दिया था। राहुल भागते हुए अस्पताल पहुंचा। उसकी मां अब वहां नहीं थी, लेकिन उनके फ़ोन पर एक अनसुना वॉइस मैसेज था, बेटा बारिश हो रही है, अपना ध्यान रखना, मैंने तुम्हारे लिए खाना रखा है, जल्दी घर आ जाना, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ। राहुल ने फ़ोन को सीने से लगा लिया और फूट फूट कर रोने लगा। दोस्तों, ये कहानी हमें यह सिखाती है कि हमारे अपनों के साथ बिताए गए छोटे छोटे पल कितने अनमोल होते हैं। उनके कॉल्स, उनकी बातों को कभी नज़रअंदाज मत कीजिए, क्योंकि कभी कभी आखिरी कॉल ही सबसे ज्यादा याद आती है। मैं हूं प्रवीण और यह था आज का पॉडकास्ट। अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो इसे अपने दोस्तों और परिवार के साथ जरूर शेयर करें। अगली बार फिर मिलेंगे एक और कहानी के साथ। अपना ध्यान रखें और अपनों से जुड़े रहें।